आराम से कोई दिक्कत नहीं। थोड़े को झुलाई थी उतर हो ना। मैं उतरिए बदन। अब एक मिनट थोड़ा सा जब खुले थे खोल वह रुक जाओ पकड़ छोड़ो पकड़ यार हो तो मजा नहीं तभी ना की टीएम नहीं किए रहन वही तो बनावत रहन उधर भाग तो उतर सीधा करता